ठहर जाइए। सुना है, दुश्मन की गोली से ज्यादा बेवफा सनम की बोली दर्द देती है। तो सोचिए, सनम की गोली में कितना दर्द होगा। मैं मर जाऊं तो सिर्फ इतनी पहचान लिख देना, मेरे खून से मेरे सीने पर जन्म स्थान लिख देना। अगर कोई पूछे तुमसे स्वर्ग का रास्ता, तो एक कागज के टुकड़े पर हिंदुस्तान लिख देना। बंद कर अपनी ये मोहब्बत की दास्तां, और अब हो जा मरने के लिए तैयार। तो बताइए, इसका